ये आदमी प्लेन के ऊपर बैठकर दोनों साइडों को काट देता है क्योंकि ये अस्पताल जाना चाहता है जहां इसकी गर्लफ्रेंड एक नर्स है। प्लेन क्रैश होने के बाद जल्दी से वहां एक एम्बुलेंस आ गई, लेकिन बचाव कर्मियों ने उसे छोड़ विमान का मलबा उठाया और चले गए। दूसरी तरफ इस मोटे आदमी की गर्लफ्रेंड भी अस्पताल में नर्स थी, इसलिए वो लाल कपड़ा लेकर बड़े से साड़ को छेड़ने लगा। साड़ ने कहा, मरना है तो ईंधन टैंक में कूद जाओ, सीधे स्वर्ग पहुंचोगे। पर मोटा आदमी नहीं माना क्योंकि उसे अस्पताल जाना था। बैल उसे मारने के लिए फुल स्पीड से आगे बढ़ रहा था और आदमी निडरता से खड़ा था। पर अचानक कुछ हुआ और बैल ने फुल डिस्क ब्रेक लगाई, फिर फिसलते हुए मोटे आदमी के पास पहुंच गया। बैल को पोस्टर पर गाय पसंद आ गई। वो एक स्टार गाय थी जिससे वह खुद को रोक न सका और मोटे आदमी को पूरी तरह नजरअंदाज कर दिया। लेकिन मोटे आदमी ने हार नहीं मानी और वह ट्रेन की पटरी में आकर अपना पिछवाड़ा ऊपर करके हिलाने लगा। पर पतले आदमी ने बिना कुछ कहे उसे वहां से हटाया और खुद पटरी में लेट गया। मोटे आदमी ने तुरंत पलटवार किया और खुद पटरी में लेट गया। दोनों अस्पताल जाने के लिए एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश कर रहे थे। जब ट्रेन ने उन्हें देखा तो तुरंत सीटी बजाकर चेतावनी दी, पर ये दोनों बेपरवाह थे और अभी भी एक दूसरे से प्रतिस्पर्धा कर रहे थे। अब दोनों ने एक दूसरे को मारना शुरू किया। मुक्के बारिश की बूंदों की तरह बरस रहे थे। इस हंगामे में वे पटरी से अलग हो गए और ट्रेन में टकराने से बच गए। ये लड़की घोड़े बेचकर सो रही है जबकि इसे 8:30 बजे कंपनी जाना है। लड़की कल रात नशे में थी। जब उठी तो लगा आधा आसमान गिर गया। जल्दी से उठकर तेजी से बाथरूम भागी। अब उसके सामने मुश्किल काम था कि 5 मिनट में नहाकर कंपनी कैसे पहुंचे। मैं तो हार मान लेता, पर वह 200 युआन के लिए जान लगा रही है। नहाने से लेकर कपड़े पहनने तक पूरा काम 1 मिनट से कम में, बाकी काम छोड़ सकते हैं, पर मेकअप जरूर करना है। 30 सेकंड में तैयार हुई, लेकिन देखने में अजीब लगा। उसे पता था कि वह देर से उठती है, इसलिए कल रात में ही नाश्ता तैयार कर रखा था। इससे 10 सेकंड और बच गए खाने के लिए, पर यह सब मायने नहीं रखता। अगर बस छूट गई तो सब बेकार। वो अनुभवी कर्मचारी है, ऊंची हील्स में भी तेज दौड़ सकती है। बस आगे आगे और वो पीछे भाग रही है। आखिरकार उसने बस पकड़ ही ली, पर उसके बस में चढ़ते ही स्टेशन आ गया। पता नहीं किस जोश में भाग रही थी, शायद समय से रेस कर रही थी, पर अभी आधा सफर बाकी है। 1 मिनट में ऑफिस पहुंचना है। वह इस रफ्तार की आदी हो गई। लिफ्ट पकड़ी और टोपी भी उठा ली। आखिरी सेकंड में वह ऑफिस पहुंच गई। इसने तो कमाल कर दिया। अब घबराहट गायब हो गई। बस शांति से बैठकर छुट्टी का इंतजार करना है। वाकई इसके लिए ये सुंदर दिन था। यहाँ तक देखा है तो भोले बाबा के भक्त वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।